तो आज मुझे हमारे पिंजरे में से कुछ हटाना था, जो कि मैंने पेटी हटाई थी क्योंकि उसमें बहुत सारी जगह खा रही थी वो पेटी, तो मैंने हटा दी थी। तो हमारे सभी कबूतरों को मैंने ओपन भी कर दिया था और हमारा शहराजी मेल जो था आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल सा लग रहा था। फिर मैंने अंदर के जो बेबी थे उन्हें चेक किया, इनकी ग्रोथ तो बहुत अच्छी हो रखी थी और ये तो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा था। तो मैंने इसे चेक करके रिटर्न रख दिया था। फिर मैंने सभी कबूतर को दाना पानी तो दे ही दिया था और सभी कबूतर में से दाना पानी खा रहे थे। फिर मैंने देखा कि जो हमारा नर है फिर से अंडे के लिए मादी को दौड़ा रहा है और सभी कबूतरों को मट्टी भी मैंने डाल दी थी क्योंकि इनके लिए बहुत अच्छी होती है। तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट।